अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल हाफिज एयर कंडीशनर एंड रेफ्रिजरेटर। किसी भाई को एसी के मतलब को मालूमात चाहिए तो वो हमसे रब्ता कर सकता है। ये देखें बच्चे काम कर रहे हैं माशाल्लाह। ये कैरियर का यूनिट है, इसमें काम कर रहे हैं बच्चे। ये देखें सब कैरियर के यूनिट पड़े हुए हैं, कैरियर के एसी पड़े हुए हैं सब। हमारी लोकेशन है दमाम अल खैबर। ये देखिए माशाल्लाह, ये हम कस्टमर का एसी ठीक करने आए हैं। उसका फॉल्ट हमें मिल गया था, हमने फॉल्ट जो उसका है ना ट्रेस करके उसको ठीक कर दिया। ये देखिए ठीक है।